वोल्टास का ये स्प्लिट एसी है, देख सकते हैं किस तरह से ये इंस्टॉल हुआ है। ये इंस्टॉल होने के बाद ये फॉल सीलिंग का काम हुआ था इसके अंदर। तो बहरहाल अभी हम लोग कंप्लेन पे आए हैं। इसमें कंप्लेन है कि ठंडा नहीं कर रहा। तो जैसे ही खोला हमने तो इसमें देखा कि मोटर इसका काम नहीं कर रहा है। तो नया मोटर लेके आए हैं, इसको फिट करेंगे। तो चलिए अभी ये पंखा चालू हो गया है, बस ठंडा भी कर रहा है। बट ये कि अब नॉर्मल तरीके से लगा हुआ है ये इंडोर।